गांव में एक कुत्ता और एक बूढ़ा आदमी साथ में बहुत अच्छे से रहते थे। अच्छा। एक दिन दोनों बाजार गए। A few moments later. बूढ़ा आदमी सब्जियां और कुछ सामान खरीद रहा था और कुत्ता वहीं एक कोने में खड़ा होकर अपने मालिक का इंतजार कर रहा था। सामान खरीदने के बाद दोनों घर लौट रहे थे। गाड़ी स्टार्ट कर। तभी अचानक एक तेज रफ्तार ट्रक सामने से आ गया। अब देख तू। उस वक्त कुत्ते ने अचानक छलांग मारी और खुद तो बच गया, लेकिन बूढ़ा आदमी सीधे ट्रक के नीचे आ गया। Music.